ओ परमात्मनेभ्यास टेल डॅश नैन अथ चित समाधा अथ चित्त समाधातुं न शक्नोषि मयी स्थिर पदक्षिदे अथ चित्त समाधातुं न शक्नोषि मयी स्थिर अभ्यासयोगेन ततो मामिछाप धनंजय पदक्षिदे अभ्यासयोगेन ततः माम इच्छ आ धनंजय वाक्यमश्च शाह विस्लेषणः आहतोऽकालं स्यर अनुक्रमां कह कर्त्रपदी यह कर्मपदी यह अन्येषु वंता हा विधेयाहा अव्ययान कर्णता हा तिंगंता हा वन एक चित्तम मई स्थैरम अथ समाधातुम तुम नशक्नोशी धनंजयो ततः माम अभ्यासयोगेन आपतुम तुम इच्छो इन वन ए सधा हेज इन ऑब्जेक्ट चित्त दि वर्ड स्थिर ईज एडर्बिय फ्रेज वन ए चित मई स्थिर सम्जेक्टिवल और शक्नोशि और नक्नोशि लाइक् वाईज इन वन सी आज इोन ऑब्जेक्ट म फ्रेज वन सी मसगेन आम इच्छेक्टिवल ऑफ इच्छ वन डी अन्वेश शब्द अभ्यास तुम्, तुम् अभ्यासा। अथ मयि चित्त स्थिधँ न शक्नो अथ अव्यय एंड सो so, मई अस्म सर्वनाम सप्तमी एक्वचन चित्त चित नपुसकिंग द्विती एक वचन चित्त पास्ट चित्त ऑबर्व पर्सीवड्ड कंसिडर्ड रिफ्लेक्टेड और मेडिटेड अपॉन बट हियर द माइंड यदा दुर्वा प्रसर् मद मदश्चित सो चलचि एंड अदर कांपौंड सो इन टर्म्स ऑफ माइंड रीजन इंटेलेक्ट रीजनिंग फैकल्टी नॉलेज स्थिरम स्थिर विशेषण अत्र नपुंसक द्विती द्वितीया वचनम स्थिर स्थकि कंपेटिव डिग्री स्थेयस डिग्री स्थेठ स्थिर स्थेयस्थे फर्म स्टडी फिस्से भावस्थिरा जननातरसौदा स ससाणु स्थिर भक्ति सुलभ निःश्रेयसयास्त वह स्ट्रांग इंटेन्स टर्न रिलेन्टेस दिस् ऑलसो इज इंटरेस्टिंग क्वेसेंट् फ्री फ्रम पैशन सोम सृतीगणीय उभयपदी टू प्लेस और पुट् टुगेदर् जॉयिन् यूनट राक्षसत्वन्ना पुनर्धर्य सदधु पुनर्धर सण राम पदम मूर्ति समाधत्ते केसरी मत दंती टू कॉन्सेंट्रेट फिक्स और अप्लाई इंटेंटली अपॉन एज द आई माइंड एट्सेट्रा समा से सेम श्लोका इज बीन कोटेड अथ चित्त समाधा न शक्नो गीता भगवदगीता ट्वेल्व डैश न अव्यय नो नॉट शक्नोशि शक धा लटी देव एक एकवचनं शक शक्रं शक्तौ टू बी एबल टू बी पावरफुल स्वादि पंचमग्निः हा परस्मैपद अकर्मकः अनेक ततः धनञ्जयं माम् अभ्यासयोगेन आप्तुं इच्छः ततः अव्ययम् देन धनञ्जय विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं संबोधन एकवचनं धनञ्जयते यः सः धनञ्जयः उपपद बहुव्रीहि धनञ्जयः नेमफ्र्जुन द नेम इज द डिड इनमाभारत दट इंट्रेस्ट सर्वाजनपा जिम्मायध्य धन से हु धनंजय मस्मत्सर्वनाम द्विती एक अभ्यास अभ्यासुग तृती एक वचन अभ्यास योग अभ्यास है कर्मधारा अथवा अभ्यास योग है अभ्यास योगा तृतीयतत्वोष अभ्यास रिपीटीशन इन जनरल व्याख्याता व्याख्याता इति पदाभ्यासो उद्याय परिसमाप्तिं योतयति दैट इज नॉट रेलेवेंट तद्यथा अभ्यासं अभिजेताम् देयरफॉर एड्रेस मी एज इज योर वर्क Discipline in arms, exercise, that's a good meaning. Many quotations. Abhyasa Yogaha, abstraction of mind resulting from continuous deep meditation.

चुरादि दशमगणी यहाँ उभय पदी सकर्म कहा सेट इच्छ इश धातो हो लोटी मध्यम पुरुष एक वचनम इश इच्छ, इशु इच्छायाम टू विश टू डिजायर टू वॉन्ट टू दादी ही षष्ठगणी यहाँ परस्मय पदी सकर्म कहा सेट अन्वयाथ ओहोरॉल मेरी अथ मई चित्त समस्थिर सामधा न शक्नोषि If thou art unable to fix thy mind steadily on me, Tataha dhananjayo maam, Abhyaso yogena aptum ichya, then O dhananjayo, by the yoga of constant practice, Abhyaso yogena, do thou seek to reach me. Chandavishleshan. Athachittam samadhatum. Ashrakshani samadha. Etesham matraha. Eka dwe dwe. Nashaknoshi Mayastiram Ashrakshani majesty. एतेषां मात्रा एका द्वे एका अभ्यास योगेन ततो गेन त एतेषां मात्रा द्वे एका एका षडे में एका द्वे द्वे मामिच्छाप्तुं धनञ्जय अष्टाक्षरा धनञ्जय एतेषां मात्रा एका द्वे एका तृतीये पादे अपवाद अन्यथा अस्मिन् द्वादशाध्याये नवमे श्लोके अनुष्टुप् छन्दः स्वाध्यायः नोट्स ऑफ स एव्री चैप्टर ऑफ गीता हैज ए टाइटल ऐस वन योग अदर बट मेन्श इन द श्लोक इज अभ्यास विच इज नॉट मेन्शंड इन एनी एटीन टाइटल्स, द कंपाउंड वर्ड कैन बी डेसिवर्ड अभ्यास है योग कर्मधारा अथवा अभ्यास योग है अभ्यास तृतीयतत्ष इन अपटे डिशनरी कॉमपौंड वर्ड्स आर्नाट सेपरेट्ली But there is an exception for this word, Abhyasa Yoga. The detail reads Abhyasa Yoga, abstraction of mind resulting from continuous deep meditation. One may grant that continuous deep meditation is Abhyasa, but is then the abstraction of mind Yoga? I am not inclined to take that. The meaning of Abhyasa as exercise, repetitive practice is interesting. मेन इन द आर्मी हेव टू डू पर हेडिंग एज एन एसेंशियल रेग्युलर एक्साइज मेडिटेशन एंड कॉन्सेट्रेशन कैन ऑलसो हैपन ओन्ली प्रैक्टिस अदरवाइज एज यू वेल नोन मैंड इज अंथी अबउट हाउ वन शुड ब्रीद वन लास्ट इज ऐडवोकेटेड एज सर्वद्वार संयम्य मनोहृदयुच मूर्ध्याधायात्म प्राण आशो योगध धारण ओम इतकाक्षर ब्रह्म व्याहर ममरन य प्रयाति त्यजन देंहम सयाति परतिम एट्स चैप्टर ट्वेलव एंड थर्टी हैविंग क्लोज ऑल द गेट स्वरद्वाणी संयम्य द माइंड इन दि हाट मनोहृ निवृद्य च एंड एंड फिक्सेड द लाइफ ब्रेथ इन द हेड मूर्धि एंगेजड इन द प्रैक्टिस ऑफ कॉन्सेट्रेशन योगधाराण आश्रिता रिपीटिंग ओम ओम एका ब्रह्म व्याहरन रिपीटिंग द सिंबल ऑफ इटर्निटी होल्डिंग मी माम अनुस्मरण ऑलवेज इन ही लीव्स हिज बॉडी देहम त्यजन प्रयाति एंड फोर्थ प्रयाति रिच एज द स्परिट सुप्रीम परमा गतिम या इज इट पॉसिबल टू प्रैक्टिस इज डायरेक्टली एट द लास्ट मोमेंट विदाउट एनी प्रीवियस प्रैक्टिस संत ज्ञानेश्वर सेवा की द्वार उभा क्षण भरी तेने मुक्तिचारी साधी स्टैंड एट द डोर ऑफ द डिटी एट लीस्ट फॉर अ मोमेंट एंड यू विल हैटेड ऑल दोड्स ऑफ emancipation note at the door of divinity does not necessarily mean the door of a temple or of a church or of a mosque Sikhs have a beautiful word gurudwara so identical to so identical to devachi basically deva at the door of the divinity means fully focused on him also Kshanabari, meaning for a moment has to be akin to mean at least for a moment as the practice will grow, moment will become minute, minute will become an hour, and gradually meditation will happen as a concurrent activity. Santa Janabai, who was housemaid of Santa Namadeva, also developed her meditational practice that Dalita Kandita Ananta, whether grinding a floor or pounding the grains, I shall only sing of you. In those times, दीज वर दी रूटीन हाउस होल्ड एक्टिविटीज देर वर नो फ्लोर मिल्स और डीहस्किंग मशीन्स निसंबे क्षण तुझे नामगा मुरहारी मे युअर नेम नॉट रेस्ट इवन फॉर अ मोमेंट नित्य हाचे कारभार मुखी हरि निरंतर मे युअर नेम इन माइ स्पीच बी माइ एवर प्रेजेंट ऑक्युपेशन कारभार नित्य कारभार एवर प्रेजेंट ऑक्युपेशन मै बाप बंधु बहिणी तू बा सखा चक्रपाणी यू हु द डिस्कस माय मदर माय फादर बाप बंधु ब्रदर बहिणी सिस्टर सखा फ्रेंड सो यू हुल्स द डिस्कस बी माय मदर फादर ब्रदर सिस्टर फ्रेंड फ्रेंेंड लागले चरणासी मणे नामयाची दासी My mind is at your feet," says this maid of Santanamade. Listen to this rendition by none other than Asha Bhosle. Also another video. I have given the links. In the Indian tradition, sainthood is by such ardent devotion. In our life also, ardent devotion may have some beginning, sometime but it has to grow. It has to be made to grow, for which abhyasa yoga. Shubhamas.